एक ढक्कन इसका जो दवा है वो 1 लीटर पानी में डाल के इसको स्प्रे करना है। सारे प्लांट जितने हैं आपके उसमें स्प्रे कीजिए। तो हम लोग किए हैं सारे प्लांट्स पे। ये तोरी का बेल है, इसमें भी लग रहे हैं कीड़े, और वहाँ से जो लग रहे हैं वो हम लगाए हैं वहीं पे। जो वर्टिकल गार्डन है उसमें पिटूनिया है, पिटूनिया पे गिर रहे हैं, तो पिटूनिया में भी लग जाएंगे। तो आज फाइनली जाकर भाई लाया है और लगा रहे हैं हम लोग सारे, स्प्रे कर रहे हैं लोग। मैं भाई डाल रहा है, स्प्रे कर रहा है, हम वीडियो बना रहे हैं। देखिए सब में डाल देना है। अब तो कीड़ों की खैर नहीं, सारे कीड़े मरेंगे। शैतान मरदूद कहीं के। मेरा बेटा बोलता है ना शैतान मरदूद, वैसे ही हो गए हैं कीड़े।